बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज सोमवार 19 मई और आने वाले मज़ीद 8 से 10 रोज़ के दौरान 31 मई तक मुल्क भर का मौसम कैसा रहेगा, मौजूदा गर्मी की लहर कब तक जारी रहेगी, जबकि आने वाले दिनों के दौरान नए मगरबी सिलसिलों के ज़ेर असर कौन कौन से इलाकों में बारिशों, आंधियों और गरज चमक के इम्कान होंगे, और आखिरकार प्री मानसून बारिशें कब से शुरू होंगी, नई ताज़ा और बड़ी अपडेट के साथ हाज़िर हों। मौसम की हर अपडेट से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक भी कर लें, बहुत शुक्रिया। ताज़ा मौसमी सूरत हाल के मुताबिक मगरबी हवाओं का नया महदूद सिलसिला इस वक्त मुल्क के मुख्तलिफ बालाई इलाकों में मौजूद। पिछले 24 घंटों के दौरान मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद समेत मुल्क के बालाई इलाकों में गरज चमक और तेज़ आंधी के साथ तूफानी मूसलाधार बारिश और ज़ालाबारी रिकॉर्ड हुई। नाजरीन, इस मगरबी सिलसिले के असरात आज सोमवार 19 मई से कल 20 मई के दौरान मुल्क के मुख्तलिफ बालाई और शुमाल मशरकी इलाकों में देखे जाएंगे, जिसके ज़रिए असर आज सोमवार 19 मई से कल मंगल 20 मई के दौरान कश्मीर के बल्तिस्तान, पिशावर, पारा, चनार, मर्दान, सवाबी, हरीपुर, कोहाट, एबटाबाद समेत सुबह खैबर पख्तूनख्वा के बाज़ बालाई मगरबी इलाकों में और लाहौर, मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, खिता पठवार, अटक, झेलम, चकवाल, नारोवाल, सियालकोट, गुजरांवाला, गुजरात, मंडी बहाउद्दीन, हाफसाबाद, सरगोदा, फैसलाबाद, झंग, टोबा, टेक्सिंग, लिया, भक्कर, चनियोट, नूरपुर, थल, ओकाड़ा, ननकाना साहिब, कसूर समेत सुबह पंजाब के मुख्तलिफ बालाई, वस्ती, शुमाल मशरकी और चंद के जनूबी इलाकों में और शुमाल मशरकी बलोचिस्तान के इक्का दुक्का मकामात पर भी तूफानी गर्द आलूद आंधी चलने और गरज चमक के साथ सिर्फ कहीं कहीं, जी हाँ नाजरीन, हर जगह नहीं, सिर्फ कहीं कहीं बारिश, जबकि बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिश और ज़ालाबारी का इम्कान होगा। नाजरीन, 25 मई से लेकर 28 मई के दौरान एक मरतबा फिर से नए मगरबी सिलसिलों के ज़रिए सर कश्मीर के बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा समेत सुबह पंजाब के बाज़ बालाई, वस्ती और कुछ जनूबी इलाकों में भी तूफानी आंधी चलने और बारिश, ज़ालाबारी, गरज चमक के इम्कान होंगे। ताहम किसान शहरी नोट फरमा लें कि फ़िलहाल आने वाले मज़ीद 8 से 10 रोज़ के दौरान 31 मई तक अच्छी बारिशें मुल्क के ज़्यादातर बालाई शुमाली इलाकों में रिकॉर्ड होंगी। वस्ती, जनूबी पंजाब, सूबा सिंध, बलोचिस्तान समेत मुल्क के बेशतर इलाकों में फ़िलहाल 31 मई तक बारिशें इंतहाई कम रिकॉर्ड होंगी। मौसम शदीद खुश्क और गर्म रहेगा और दर्जा हरारत बढ़ते हुए मुख्तलिफ इलाकों में 48 से 50 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुँचने की तवक्को, इसलिए किसान शहरी मोहतात रहें। नाजरीन, मौजूदा मौसमी सूरत हाल के मुताबिक 10-15 जून के आसपास जून के पहले या दूसरे हफ्ते से मुल्क के बहुत सारे इलाकों में मूसलाधार प्री मानसून बारिशें शुरू होने की तवक्को। वेदर लवर्स, अपने इलाके का मौसम जानने के लिए शहर का नाम कमेंट करें। अल्लाह हाफिज़।